अरे यार हमारे मास्टर केज में इतना ज़्यादा गंद था यार, मैंने कहा आज सफाई करते हैं। तो यार चलो आज सफाई करते हैं, आप लोगों को बिल्कुल दिखाऊंगा कि कितनी प्यारी लुक निकलती है यार। पहले आपको मैं बाहर का नज़ारा दिखा, तो चलो अंदर चलते हैं। और यार ओए होए इतना गंद यार, ये कितने दिन हो गए यार हमने सफाई नहीं की। आज सफाई करते हैं, मेरा दिल था यार आज सफाई करने के लिए। चलो यार सफाई करते हैं। ये गोल्डन बहुत प्यारी है, अगर आप गोल्डन पसंद है तो लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब लाजमी कर देना। तो चलो यार चलते हैं सफाई की तरफ। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये वाले हमारे बर्ड इन्होंने अंडे वगैरह दिए हुए थे। चलो यार इस मटकी में देखते हैं क्या हुआ है। और यार माशाल्लाह यार इसमें तो एक बेबी ही आया हुआ है यार। अगर तो आपने दूसरी मटकियां देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करो। और जो हमारा मास्टर केज का लुक निकलना है वो तो कमाल ही हो जाना भाई।